सो हेलो भाई लोग, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और स्वागत है मेरी इस छोटी ब्लॉग में। तो देख सकते हो मैं आज ट्रैक्टर चलाने आया हूँ और ट्रैक्टर इधर है मेरे भाई, देख सकते हो। और जेसीबी वाले भैया उधर अंदर है, मैं ट्रैक्टर चला रहा हूँ। देख सकते हो ट्रैक्टर पे कोई नहीं, अभी लोडिंग हो रहा है मेरे भाई। और मेरे साथ में निर्मल भी आया है, तो अभी वो उधर है, मेरे को गाड़ी दे दिया है चलाने के लिए, तो वही मैं चला रहा हूँ मेरे भाई। और गाड़ी भी मैं चलाता हूँ, थोड़ा थोड़ा आ जाता है जेसीबी चलाना, लेकिन वो अभी नहीं चलाऊंगा क्योंकि वो अंदर में है जेसीबी वाले भैया। तो ट्रैक्टर ही चलाता हूँ और ट्रैक्टर चला के भी आप लोग को दिखाता हूँ मेरे भाई। ट्रैक्टर चला के दिखाता हूँ मेरे भाई अभी। चलो सर। तो भाई अभी बहुत अंधा है, अभी ट्रैक्टर चला के आया हूँ। हाँ मेरे भाई ट्रैक्टर पे आ गए हैं और देख सकते हो अभी भरा नहीं है मिट्टी, तो मिट्टी भर जाएगा तो मैं लेके जाऊंगा मेरे भाई। और आप लोग भाई अपने छोटे भाई को सपोर्ट करो और आपके लिए नहीं इतना ही, तब तक आप मेरे को फॉलो कर ले।